एक माँ ने जब अपने बच्चे को इस आयत का तर्जमा बताया वमा माँ और का रहा आलमीन आपको रहमत बना कर ही भेजा गया है आलमीन के लिए तो बच्चे ने नबी के बारे में नहीं पूछा रहमत के बारे में नहीं पूछा बल्कि आलमीन के बारे में पूछा कि ये आलमीन क्या है माँ ने कहा पूरी दुनिया बल्कि कायनात के लिए आप रहमत बनाकर भेजे गए बच्चे ने फौरन पूछा क्या हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी दुनिया का सफर किया था माँ ने कहा पूरी दुनिया नहीं बल्कि पूरी कायनात का सफर किया था फिर माँ ने महराज का वाक्य सुनाया जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से बाहर सातों आसमानों का सफर करके जन्नत और जहन्नम को देखा और फिर आलमीन को बनाने वाले से मुलाकात की बच्चा बहुत ही इमोशनल हो गया और माँ से कहा मैं भी पूरी दुनिया का सफ़र करूँगा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत को पूरी दुनिया में देखूँगा माँ ने कहा बहुत खूब बेटा लेकिन नबी की रहमत को समझने के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए इल्म को तरीक़े को सीखना होगा समझना होगा फिर क्या था वो बच्चा मदरसे में हाफ़िज़ और आलिम बनने के लिए चला गया इसलिए नहीं कि वो मस्जिद में इमामत कराए या फिर बयान दे बल्कि उसे आलमीन यानि दुनिया में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत को एक्सप्लोर करना था अब यहाँ से वजूद होता है एक ट्रैवलर दाई का अब इस बच्चे के पास कुरान और हदीस का इल्म था तो इसने सबसे पहले ये सर्च किया कि ट्रैवल करना कैसा है तो उसके सामने कुरान की ये आयत निकल कर आई कुल शीरो फे लरुद फ़न ओ कैफ बद अल खलक़ दुनिया में घूमो और देखो अल्लाह की मखलूक कैसे वजूद में आई दूसरी जगह अल्लाह ने फरमाया शो फे लरुद फ़न ओ कैफ कहना आक़ी बतुलमुजरम दुनिया में घूमो और देखो कैसा रहा अनजाम मुजरमों का अल्लाह ने दो वजह से ट्रैवल करने के लिए कहा एक तो अल्लाह की तख्लीक को पहचानना और एक मुजरमों का अनजाम को जानना बल्कि तमाम अम्बिया आलाम ने ट्रैवल किया आदम आलाम तो जन्नत से ट्रैवल करके दुनिया के अंदर आए इब्राहीम आलाम इराक़ में पैदा हुए ट्रैवल करके कनान गए मक्का गए मूसा सलाम इजिप्ट में पैदा हुए ट्रैवल करके फ़लस्तीन गए यूसुफ यूसुफ़लम फ़लस्तीन में पैदा हुए ट्रैवल करके इजिप्ट गए लेकिन इस बच्चे का मकसद ट्रैवल करना नहीं था बल्कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत को दुनिया में एक्सप्लोर करना था तो इस बच्चे ने हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को देखा कि आपने कहाँ कहाँ सफ़र किया ट्रैवल किया सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा के साथ बिजनेस के लिए सफ़र किया मुल्क शाम का लेकिन रास्ते में आराम के लिए इस दरख्त के पास आप बैठ गए जब इस बच्चे को पता चला कि यह दरख़ आज भी मौजूद है ज़िंदा है सही सालिम है तो वह अपने इमोशनल को कंट्रोल नहीं कर पाया और निकल गया उस सफ़र के लिए जहाँ पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़र किया था तो ये पहला सफ़र जो कि नबी अलैहि वसल्लम से इंस्पायर होकर इस बच्चे ने किया था फिर जब इस बच्चे ने कुरान के शुर इसरा की तफसीर पढ़ी सुबहानसरा बयाबदी मस्जिद अहरामजिद के पाक है वो ज़ात जिसने अपने बंदे को रात में सफ़र कराया मस्जिद हराम से मस्जिद अकसा के लिए तो उस बच्चे को अपनी माँ की कही हुई बात याद आ गई कि आप पूरे आलम के लिए रहमत है और आपने पूरे कायनात का सफ़र किया लेकिन आसमानों का सफ़र करना इस बच्चे के लिए इम्पॉसिबल था तो इस बच्चे ने डिसाइड किया कि कम से कम मैं वो चीज़ करूँ जो आप वसल्लम ने इस दुनिया में की मतलब के मस्जिद हराम जाए और मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा के लिए सफ़र करे तो ये सफ़र के इंस्पिरेशन उसके दिलो दिमाग में ऐसी बस गई थी कि वो मस्जिद हराम पहुँच गया इतना ही नहीं बल्कि वो मस्जिद अक्सा भी पहुँच गया और जहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम अम्बिया आल सलाम को नमाज़ पढ़ाई थी वहाँ खड़े होकर उसने दो रकात नमाज भी अदा की और जिस चट्टान से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमान की तरफ गए थे मेराज की रात में उस चट्टान को उसने हाथ लगाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इंस्पायर होकर वो मदीना भी गया ताइफ भी गया पर कोई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इंस्पायर हो के कुछ ना कुछ अपनी ज़िंदगी में करता है ताकि वो जन्नत में दाखिल होने वाला बन जाए कोई इबादत को सेलेक्ट करता है तो कोई अखलाक को लेकिन इस बच्चे ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़र को सेलेक्ट किया और आपसे इंस्पायर होकर एक ट्रैवलर दाई बन गया लेकिन अब भी इसे पूरी तसल्ली नहीं हुई क्योंकि जितने भी मुल्कों के अंदर इसने सफ़र किया वो मुसलमानों के मुल्क थे जहाँ पर मुसलमान रहते थे और इसे देखना था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत आलमीन में कैसे है गैर मुसलमानों मुल्कों के अंदर कैसे है तो इसने हदीसों में सर्च किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ट्रैवल करने वालों को क्या एडवाइस दी तो एक हदीस उसके सामने आई कि आप वसल्लम ने मुआज इबन जबल रज़ी अल्लाह अनहु को एडवाइस दी कि मुआज तुम जहाँ भी रहो जैसे भी रहो अल्लाह को ना भूलना नंबर दो पे आपने फ़रमाया कि अगर तुमसे कोई गुना हो जाए बुराई हो जाए तो उसे अच्छाई के ज़रिए से कवर कर लेना मिटा देना तीसरे नंबर पे आपने फ़रमाया कि मखलूक़ात से अच्छा अखलाक के साथ में पेश आना तो इस एडवाइस को इस बच्चे ने अपने दिल में बसा लिया और ऐसे मुल्कों की तरफ निकल गया जहाँ पर मुसलमान नहीं थे या फिर बहुत कम मुसलमान थे और जब इन तीनों चीज़ों को उसने उन मुल्कों में जाके अप्लाई किया तो अल्लाह की कसम उसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत को हर जगह पाया हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का हर एक्शन हमारे लिए इंस्पिरेशन है चाहे इबादत हो अखलाक हो मामलात हो ट्रैवल हो सफ़र हो और आपको इस बच्चे के बारे में बताओ कि ये बच्चा आप वसल्लम के सफ़र से इंस्पायर हो के उन तमाम जगहों पे जाकर आया है जिसका जिक्र कुरान हदीस में आया है क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान में फ़रमाया अति अल्लाह व अति रसूल अल्लाह की इताअत करो और रसूल की इताद करो और रसूल की, की ज़िंदगी हमारे लिए एग्ज़ाम्पल से भरी पड़ी है जिस भी एक्शन को आप कॉपी करो कामयाब हो जाओगे अल्लाहमद वली महमद